हेलो गाइस, मैं हूं आपका दोस्त कपिल। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आज हमारे सामने खड़ी है स्विफ्ट LXi। आज हम आपको इसका स्पीकर टेस्ट करके दिखाएंगे, इसका साउंड सिस्टम कैसा है। चलो तो डायरेक्ट चलते हैं गाड़ी के अंदर और फिर आपको बताते हैं इसके अंदर कौन से स्पीकर लगे हुए हैं और कैसा इसका साउंड आता है। इसके अंदर भैया कंपनी फिटेड स्टीरियो लगा हुआ है। इसके अंदर टोटल 4 स्पीकर लगे हुए हैं, 2 तो आगे वाले 2 गेटों में और 2 लगे हुए हैं पीछे बूट में, और ये हैं अल्फा कंपनी के। चलो मैं दिखाता हूँ। ये हैं अल्फा कंपनी के। देखिए ऐसे 2 पार्सल ट्रे में स्पीकर लगे हुए हैं और 2 आगे वाले गेटों में लगे हुए हैं। पीछे वाले गेटों में इन्होंने कुछ नहीं लगवा रखा है। इसके बूट में कोई भी सबवूफर नहीं लगा हुआ है, इसमें ओनली स्पीकर है। चलो अब साउंड सुनते हैं डायरेक्ट। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. No, I don't wanna waste what's left. And we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. ओके फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। कैसा लगा आपको स्पीकरों का साउंड, कमेंट करके बता दीजिएगा। और आपको ऐसी और भी बढ़िया बढ़िया वीडियो देखनी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें।